मैं आपको मोंटेयर एलसी टैबलेट दवा के बारे में कुछ बातें बताऊंगा। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। मोंटेयर एलसी टैबलेट सिप्ला लिमिटेड द्वारा बनाई गई है और इसकी खुदरा कीमत 336 रुपये है। इस दवा में शामिल है लेवोसिट्राजिन 5 मिलीग्राम और मोंटेलुकास्ट 10 मिलीग्राम। मोंटेयर एलसी टैबलेट एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, भरी हुई नाक, छींकने, खुजली, सूजन, आंखों में पानी आना और कंजेशन या घुटन के उपचार में किया जाता है। यह वायुमार्ग में सूजन को भी कम करता है और सांस लेना आसान बनाता है। मोंटेयर एलसी टैबलेट दवा का मिश्रण है जो नाक रुकने या बहने, छींक आने और आंखों में खुजली या पानी आने जैसे लक्षणों से राहत देता है। इससे आपको अपने दैनिक कार्यों को करने में आसानी होगी। इसका विरले ही कोई गंभीर दुष्प्रभाव होता है और आपको लक्षण होने के दिनों में ही इसे लेने की आवश्यकता हो सकती है। यदि आप इसे लक्षणों से बचने के लिए ले रहे हैं तो आपको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसका नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए। हे फीवर, जिसे एलर्जिक राइनाइटिस भी कहा जाता है, ठंड जैसे लक्षण पैदा करता है, जैसे कि बहती नाक, आंखों में खुजली, कंजेशन, छींक और साइनस का दबाव। अंतर केवल इतना है कि हे फीवर में ये लक्षण किसी वायरस के कारण उत्पन्न नहीं होते हैं, बल्कि एलर्जी के लिए हमारे शरीर की एलर्जी प्रतिक्रियाएं होती हैं, एलर्जी पैदा करने वाले एजेंट जैसे पराग। हे फीवर के इन लक्षणों से राहत प्रदान करने के लिए मोंटेयर एलसी टैबलेट का उपयोग किया जाता है। यह ऐसे एलर्जी के लक्षण पैदा करने के लिए जिम्मेदार रासायनिक पदार्थ के रिलीज को रोककर काम करता है। मोंटेयर एलसी टैबलेट एक सुरक्षित दवा है जो हे फीवर के इलाज में मदद करती है और हमें आराम महसूस कराती है। मोंटेयर एलसी टैबलेट सूजन और खुजली के साथ त्वचा की एलर्जी की स्थिति के इलाज में प्रभावी है। यह शरीर में उन रसायनों की क्रियाओं को कम करता है जो त्वचा में सूजन पैदा करते हैं। जब सही तरीके से उपयोग किया जाता है तो यह एक सुरक्षित और प्रभावी उपचार है। यह जलन पैदा करने वाले पदार्थ के प्रति आपकी त्वचा की प्रतिक्रिया के कारण होने वाली लाली, दाने, दर्द या खुजली को कम करता है। इस प्रकार यह आपके आत्मसम्मान और आत्मविश्वास में सुधार करता है क्योंकि आपकी उपस्थिति बदलती है। जब तक पूरा लाभ पाने के लिए इसे निर्धारित किया गया है तब तक इसे लेते रहें। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, दस्त, उल्टी, मुंह में सूखापन, सिर दर्द, त्वचा पर लाल चकत्ते, फ्लू जैसे लक्षण और थकान हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ ठीक हो जाते हैं। यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस दवा से चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए ड्राइव न करें या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है।